हमारा कराची शहर बहुत अच्छा है माशाल्लाह से, खूबसूरती वाला शहर है। ऐसे पुल बनने चाहिए, अच्छी है ये, तरक्की की चीज़ है ये, अच्छा पैसा खर्च हो रहा है। उस साइड वाली जो फुटपाथ है वो थोड़ी छोटी कर लेते हैं, इस साइड वाली थोड़ी बड़ी कर लेते हैं, आने जाने में तकलीफ हो रही है। बहुत अच्छा पुल बनाया है ये, मगर एक ही पुल को बार बार बनाना भी सही नहीं है, और भी बहुत से पुल हैं यहाँ पर। ये अभी बना है, काफ़ी अच्छा लग रहा है। ऐसे ही लग रहा है जिस तरह शारा फैसल वगैरह पे ब्रिज वगैरह के काम हुए, वहाँ पे भी काफ़ी ये लाइट्स वगैरह इस तरह लगी है, तो काफ़ी अच्छा लग रहा है। पुल तो बहुत अच्छा बना है ये, लेकिन इस तरह के पुल बहुत होने चाहिए, और इसके बीच में जो है ना थोड़ा सा वो होनी चाहिए, बेस होनी चाहिए फुटपाथ वगैरह। उससे ये होता है दोनों साइड के लोग सेफ रहते हैं। सिंध गवर्नमेंट का मेरी नज़र में तो अच्छा इनिशिएटिव है। इतना अच्छा पुल बना हुआ है, और अब तो गवर्नमेंट ने इसके ऊपर इतनी खूबसूरती भी डाल दी है। पूरी कराची में इस तरह होना चाहिए। एक हम इंटरनेशनल सिटी में रह रहे हैं, खूबसूरती के लिए भी है और हम लोगों की सहूलत के लिए भी है। अच्छी डेवलपमेंट है, और मतलब इस तरह की डेवलपमेंट होनी चाहिए। पुल बनने चाहिए, अंडरपास बनने चाहिए, रोडें बननी चाहिए। पुल को बड़ा होना चाहिए था, बड़ा करना चाहिए था। व्यू अच्छा है, ट्रैफिक जैम रहता था, और ये क्या खूबसूरत बन गया काफ़ी माशाल्लाह। रात का व्यू बहुत अच्छा है। पुल तो बनने चाहिए, और ट्रैफिक जितना हो गया कराची के शहर में, तो ये है कि पुल की तो ज़रूरत है। वैसे भी बहुत सारे अंडरपास और ये बने हैं, ट्रैफिक का फ़र्क तो ज़रूर पड़ा है।